जोरदार, ये सारी इनकी ही लगन है। और अब मैं सिमरन जी से अनुरोध करूंगी, वो आकर आजाद जी को थोड़ा नहीं फूल दे। प्रोजेक्टर बंद कर दो प्लीज, एक बार तालियां हो जाए प्लीज, तालियों से बहुत प्रोत्साहन मिलता है। प्रोजेक्टर ये हमारे लिए खास यहाँ पे मणिपुर से आए हैं, मिस्टर लेक हाउ, मिस्टर लेक पाओ हाउ के। So it's a very honor, very like it's a big honor for us that you are here and you are launching the motion poster of our movie. So thanks a lot for this. Now I will request Mr. Azad to just give him flower. Yaar projector band karo yaar. Gaana fir se laga do samne khade ho ja. Kya ho raha hai? प्लीज प्रोजेक्टर बंद कर दीजिए अंदर से। ये हमारे लिए खास आए हैं तो प्लीज इनको दिखा दीजिए हमारी मीडिया कितनी अच्छी है। प्लीज हैव राउंड ऑफ अप्लॉज, गुड राउंड ऑफ अप्लॉज। It is very, very a great pleasure for me that Azad has invited me here in the releasing of Rashtraputra film that has been making with 24 language that Manipuri language, Meitei Lon we call. Meitei language is also included. That in my reminiscence that I have overthink that in my, when I was child, I did a story about one person, Sardar Vallabhbhai Patel, who is trying hard to bring together all the princely state of princely kingdom of India into making one India. Now what we call a new India. Before India got independence, we are like princely state everywhere. We the Manipuri people also have our own king. Like you have the Potu Sultan, the Akbar the Great, everywhere there is a princely state. So after Sardar Vallabhbhai Patel ji ne itna mehnat karke aur he's bringing us together, now we have one India. Like I just remember that, I just think that Azad is not only an actor, not an editor, not an distinct producer, but he is also like a Sardar Patel. He is trying hard to bring together the entire nation with the Northeastern people also. It may be the first time after Mexico that we are included in one main Indian cinema. Hats off to Azad. And also, with the Manipur, the Northeast people, sometimes in a face cut also, we are a little bit different from mainland India. And sometimes, when I was in way back in 1989, I was playing football. Then I represent my state in a San Jose Trophy, and I went to Delhi to coach Bachi Aki. आप कहाँ से आया, आर यू चाइनीज, आर यू जापानीज, और समथिंग लाइक दैट। बट यू नो वी द यंगस्टर, वी आर ऑलमोस्ट एवरी यूथ आर एजुकेटेड नाउ एंड वी हैव टू ब्रिंग इंडिया टुगेदर, वी हैव टू लिव टुगेदर, एस्पेशली द नॉर्थ ईस्ट, एवरी स्टेक होल्डर्स, एवरी ऑर्गेनाइजेशन आर डिमांडिंग देयर ओन डिफरेंट होमलैंड।
Now you may see NSNI and Naga's problem is there. The imbroglio of the law and order situation in Manipur and Northeast is very big. So in trying to bring harmony, in trying to bring peace in Northeast, film industry can this thing mag play a pivotal role in bringing the upcoming youths in a right direction. So I hope and we are looking forward that a person like Azad will prepare one film like that to bring the Northeast youths into the right direction and the mainstream. Thank you so much. मणिपुर सरकार के कैबिनेट मंत्री हमारे मंत्री महोदय जो आए हुए हैं उन्होंने जिस हिसाब से बात की इस निराशा भरे माहौल में एक आशा का संचार हो गया। जोरदार तालियों से इसका स्वागत कीजिए। मंत्री महोदय ने जो कहा आप अपने घर में बैठ के उतनी ऊर्जा नहीं दे पाए जो मंत्री महोदय मणिपुर से आके आपको ऊर्जा बना के गए। तो सबसे पहले आज इस सभागृह में उपस्थित मेरे सारे भाई बंधु मेरे अपने प्रेस और मीडिया के पत्रकार बंधु आप सबको भारतीय सिनेमा के आधार स्तंभ बॉम्बे टॉकीज और वीर रस के नायक राष्ट्रवादी राष्ट्रपुत्र आजाद और टीम आजाद की तरफ से मैं अभिजीत घटवारी आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं, हार्दिक धन्यवाद देता हूं और सनातनियों के महापर्व विजयादशमी की शुभकामनाएं देता हूं। बॉम्बे टॉकीज के इस कार्यक्रम में अब हम अपने परिवार के बॉम्बे टॉकीज के महनीय पूर्वज यशस्वी पूर्वजों की त्रिवेणी राज नारायण दुबे हिमांशु रॉय और देविका रानी की विराट देही स्मृति को नमन करता हूं, उनकी उपस्थिति को पुण्य पावन उपस्थिति को प्रणाम करता हूं। राष्ट्रपुत्र के इस महोत्सव में इस महासम्मेलन में इस महायज्ञ में जो भी उपस्थित हैं उनसे मैं ये कहना चाहता हूं कि ये इतिहास के साक्षात्कार का समय है। हमारे हिंदी साहित्य के राष्ट्रपुत्र मैथिली शरण गुप्त ने बहुत पहले कहा था कि हम क्या थे क्या हैं और क्या होंगे अभी आओ बिचारे आज मिलकर ये समस्याएं सभी। मणिपुर से तो खैर हमारा सामाजिक राजनीतिक यहां तक कि पौराणिक संबंध रहा है। अर्जुन का जब निष्कासन हुआ हस्तिनापुर से अर्जुन मणिपुर गए वहां नाग कन्या उलूपी से उनका प्रेम संबंध हुआ और सभी जलचरों के स्वामित्व की घोषणा की। उसके बाद चित्रांगदा से उनका प्रेम हुआ और उन बब्रु वाहन पैदा हुआ। बब्रु वाहन के साथ अर्जुन का युद्ध हुआ। पिता पुत्र के युद्ध में बब्रु वाहन ने गांडीव धनुर्धारी अर्जुन का वध कर डाला। अपने पिता के वध के कारण अपराध बोध के कारण आत्महत्या करने के विचार करने लगा तो उलूपी ने अपने अद्भुत अलौकिक मन से अर्जुन को पुनर्जीवित किया। यह हमारा संबंध है मणिपुर के साथ। अब 1930 और 40 का जो दौर है दो तरह का दौर चल रहा था उस टाइम। एक लो उन्नीस सौ तीस और चालीस का जो दौर है वो निर्णायक दौर था। एक तरफ राष्ट्रवादियों के लिए पराभव का दौर था। कलाकार अपनी जमीन की खोज में भूमि की तलाश में भटक रहे थे। बैठ जाओ मेरा भाई। जाओ। पत्रकार बंधु मेरी फिल्म के बुनियाद में 2016 का जेएनयू का नारा है जिसे पूरे देश ने सुना और देश चौंक उठा था। भारत तेरे टुकड़े होंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह।
भारत की बर्बादी तक जंग जारी रहेगी। मेरे साहित्यिक जीवन की शुरुआत जीवनी में हुई और मैंने उसी मैदान से उसका जवाब दिया। भारत कोई जमीन का टुकड़ा नहीं है, जीता जागता राष्ट्र पुरुष है, या वंदन की भूमि है, या अभिनंदन की भूमि है, या अर्पण की भूमि है, या तर्पण की भूमि है। इसका बिंदु बिंदु गंगा जल है, इसका कंकर कंकर शंकर है। हम जिएंगे तो इसके लिए, मरेंगे तो इसके लिए। गांधीवाद और नेहरूवाद की वजह से आज़ादी के हवन कुंड में अपने प्राणों की आहुति देने वाले क्रांतिकारियों को वो सम्मान नहीं मिला, वो स्थान नहीं मिला जिसके हकदार थे। मेरी फिल्म राष्ट्रपुत्र उन्हीं क्रांतिकारी राष्ट्रपुत्रों को समर्पित है। एक सूत्र है उपनिषद में, अस्तो मा सद्गमय, तमसो मा ज्योतिर्गमय, मृत्योर मा अमृतम गम्या। असत्य से सत्य की ओर, अंधकार से प्रकाश की ओर, मृत्यु से अमृत की ओर, यही जिंदगी है आज़ाद जैसे महापुरुषों की। आज़ाद के व्यक्तित्व और कृतित्व को, उसके साथ ही सनातन भारत के गौरव को विश्व के कोने कोने पहुंचाने के लिए मैंने फिर राष्ट्रपुत्र का 26 भाषाओं निर्माण किया है। मुझे पूरा यकीन है कि मेरी फिल्म राष्ट्रपुत्र काल के भाल पर, काल के कपाल पर एक अमिट हस्ताक्षर साबित होगी। जय हिंद, वंदे मातरम। पुत्र का सॉन्ग लॉन्च था और सबसे बड़ी सॉन्ग जो फिल्म का निर्माण किया है उसमें मणिपुरी भाषा का मोशन पोस्टर लॉन्च किया हम लोगों ने। और बात मुझे बहुत खुशी है कि पूरे विश्व को जोड़ने की दिशा में पहले हिंदुस्तान को जोड़ रहे हैं हम लोग। उसमें हाकुब जी आए, वहाँ के मंत्री, कैबिनेट मंत्री का साथ रहा, फिल्म का के निर्माण में उनका योगदान रहा और खड़े रहे साथ में राइटिंग में। जो जो जहाँ डायलॉग की दिक्कत आती थी इनकी टीम काम करती थी, इनका सहयोग मुझे मिला, बहुत खुश हूँ। और पूरा विश्व के साथ साथ भारत भी एक कोने से एक कोने एक रहेगा, ये मुझे पूरा उम्मीद है। मैं सोचा था नया क्या करें, बॉम्बे टो की वापसी हुई इतने सालों बाद तो नया क्या करें। तो आज़ाद का व्यक्तित्व अछूता था, उस पर काम किया और देश का कोना कोना, मेरा मानना है कि हिंदुस्तान के बहुत बड़ा तबका, बहुत बड़ा हिस्सा, कई राज्य, अरुणाचल प्रदेश हो गए, मेघालय हो गया, नागालैंड हो गया, मिजोरम हो गया, मणिपुर हो गया, हिंदुस्तान से कटा हुआ है। तो मेरी इच्छा थी कि हम कोई ऐसा काम करें जिससे जुड़े। तो आज़ाद और राष्ट्रपुत्र के बहाने हमने सबको जुड़ने की कोशिश की है, इसलिए कई भाषाओं का निर्माण मैंने किया। देखिए दबाव तो जाहिर है कि इतिहास को लेगेसी को लेकर चलते हैं हम लोग, बाप दादा पुराने परंपराओं का पालन करना कठिन काम होता है, प्लस राष्ट्रवाद लेके चल रहे हैं, सनातन भारत गौरव को लेकर चल रहे हैं, प्लस देश में इसको कई कमियां हैं उसको लेके चल रहे हैं। तो आज की तारीख में जो प्रासंगिक है, आज भी जरूरत आज़ादी से विचारों की है, इसलिए मैं उनको पकड़ा और लेके आया। जी जी, आज़ाद थे तो क्या थे, अगर आज़ाद होते तो क्या होते, कहानी अपनी कल से कल आजकल की कहानी है। हमने हिंदुस्तान कई हिस्सों में शूटिंग किया है, स्पेशली आज़ाद जहाँ जहाँ गए, झांसी हो गया, इलाहाबाद हो गया, काकोरी कांड जहाँ की तो वहाँ, लखनऊ हो गया, बनारस हो गया, प्लस दिल्ली हो गया, हरियाणा हो गया, कई हम लोग शूटिंग किया जहाँ आज़ाद गए थे, जहाँ की जरूरत थी, आज भी जहाँ जरूरत थी हमने किया। छः भाषाएँ हमारी ओरिजिनल हैं, 17 भाषाएँ डब की हैं। मेरे साहित्यिक जीवन की शुरुआत जेएनयू से हुई है, जो मेरा पहला जो कार्यक्रम वहाँ से हुआ, मेरा पहला शुरुआत वहाँ से हुई। मैंने जो भी जो मैंने कुछ दिन पहले कहा मैंने उसका कई चीज़ों का जवाब मैं जेएनयू जाके दिया। मैं तो स्पेशली स्टूडेंट हूँ मिडिल स्कूल का, भोसला मिडिल स्कूल। ऐसा नहीं, जेएनयू में सब कुछ है, वहाँ वामपंथी भी है तो वहाँ पे आसी कई और भी लोग हैं, वहाँ की जो कमियाँ हैं उसको दूर करने की कोशिश हमारी है। उसका जवाब मैंने दिया, भारत रेट टुकड़े होंगे इंशाल्लाह, उसका जवाब वहीं जाकर मैंने जवाब दिया, भारत की जमीन टुकड़ा नहीं जिसके टुकड़े हुए हैं। जी कह रहे हो, हाँ है, जो मैं कह रहा हूँ फिल्म का हिस्सा है, जो मैंने सोचा, जो जाना है, जो मेरे अंदर था, मैंने वही फिल्म दिखाने की कोशिश की। नहीं नहीं नहीं, अच्छी बुरी चीज़ हर जगह है, जो अच्छी उसको एक्सेप्ट करिए। आज मुझे लगता है कि
कि जेएनयू शिक्षा संस्था इतना बेहतरीन शिक्षा संस्थान है, वो जन्नत है शिक्षा के क्षेत्र का। अगर वहाँ उस कमियाँ उसको दूर करने का हमारा आपका काम है, देश में अगर कुछ कमियाँ दूर थे, परिवार में गंदगी होती चीज़ को करने का काम होता है, सब बुरे नहीं, इक्का दुक्का चीज़ों की वजह से उसकी छवि खराब हुई, उसको दूर करने की कोशिश करेंगे और ठीक करेंगे। वो मैं वहाँ से नहीं, मेरे साहित्य जीवन शुरुआत वहाँ से हुई। मेरा क्या है कि जेएनयू के छात्र हैं वो देश के खिलाफ बोलते हैं, कश्मीर को लेकर ऐसी क्या चीज़ें आपको लगता है कि आपके जो स्टूडेंट्स हैं इक्का दुक्का लोग डिसरप्टिव राजनीति करते हैं जिसकी वजह से ये सब चीज़ें डेवलप्ड है और उसका विरोध भी करते हैं, पूरा देश विरोध करता है। क्या कौन पसंद करेगा इस नारे को, भारत तेरे टुकड़े हुए इंशाल्लाह इंशाल्लाह, क्या अच्छा है? आप पसंद करोगे? नहीं ना, तो जवाब तो दोगे ना। तो अब जो जहाँ पे उसे जवाब देता देता है, मैंने जवाब दिया फिल्म के माध्यम से दिया, मैं वहाँ भी कार्यक्रम लिया मैंने, अब यहाँ भी कह रहा हूँ जी। सर क्या कहेंगे आप फिल्म सर, आपने गाने देखे सर, क्या कहेंगे सर? क्या मुझे सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि सबसे बढ़िया पार्ट है ये हमारा नॉर्थ ईस्ट मणिपुर को वी फील महसूस किया हम लोग, वी हैव बीन कट ऑफ फ्रॉम द मेनलैंड इंडिया सिंस वेरी लॉन्ग टाइम, इवन दो वी आर इंक्लूडेड इन द इंडियन यूनियन, बट दिस टाइम आजाद हैज प्रिपेयर टू इंक्लूड अस इन अ बिग मूवी इन अ इंडियन बॉलीवुड मूवी दैट मेटिस लॉन्स आर इंक्लूडेड। दिस इज द ग्रेटेस्ट पार्ट, आई थिंक दिस फिल्म विल बी अ ग्रेट सक्सेस। टीच तो मैंने थोड़ी की भाई, एक्सपर्ट है इसमें हम एज अ मिनिस्टर ऑफ द स्टेट आई एम कमिंग हियर बिकॉज टू शो सॉलिडरिटी विद लैंग्वेज दैट ही हैज पुट इन, सो बिग कॉन्ग्रेचुलेशन टू राष्ट्रपुत्र एंड आजाद। संस्कृति बहुत कम लोग आज के दौर में बहुत कम लोग समझेंगे, बहुत कम लोग इन्हें चुनेंगे। नहीं सब समझना होगा सर, क्योंकि मराठी हिंदी संस्कृत की लिपि एक है देवनागरी। आप अपनी बुनियाद को याद नहीं करोगे, मूल को याद नहीं करोगे, उसके आधार पर इमारत खड़ी कर दोगे ठीक नहीं है। अभी कुछ देर पहले कहा कि आपको अपने बाप दादा की पुरखों की प्रॉपर्टी चाहिए, लैंड चाहिए, खेत चाहिए, बिल्डिंग चाहिए, सोना चाहिए, लेकिन पुरानी चीज़ों को एक्सेप्ट नहीं करते हो। आपको अगर पुरानी चीज़ चाहिए तो उनके संस्कार भी लेने होंगे आपको, स्वाधीनता की बात करनी होगी और पुरुषार्थ विहीन हो रहे हिंदुस्तान को ठीक भी करना होगा आपको। डिफरेंट नहीं था, मैं सोचता जो मैं सोच रहा हूँ ठीक से पिक्चराइज हो जाए, देखिए पिक्चराइज करने की कोशिश की, दबाव नहीं था, खाली मैं जो चाहता हूँ, जो मैं अंदर से हूँ, जो चाहता हूँ वही दिखाई दे, और दबाव की को खैर काम करते हो, सुबह उठना है शाम को सोना है तो जल्दी सोना है, सुबह उठना है तो दबाव तो रहता है, बाकी दबाव नहीं था। सारा काम मैंने खुद किया, किसी पूछना था नहीं, तो मुझे काम करना आसानी हो। अगर कई लोग रहते काम में तब हर कदम में दिक्कत होती, कोई रास्ते में था नहीं, किसका रुकावट नहीं था, काम करना आसानी हो। जैसा मैं चाहता लोगों ने छोड़ दिया, मैं काम किया। ये फिल्म कुछ बातें क्या, बहुत कई चीज़ मैं नहीं छुई है मैंने, ये फिल्म देखो मालूम पड़ेगा अभी कहना ठीक नहीं, दो नंबर रिलीज हो रही है अब देखेंगे तो अच्छा। हाँ सेकंड नंबर का बर्थडे, हाँ शाहरुख खान का बर्थडे और क्या लगेगा। हाँ नहीं कल मेरे गाना के वंदे मातरम, वंदे मातरम इसलिए किया कि जो वंदे मातरम मैंने शूट किया, जो मैंने गाया, वो 1920 के कांग्रेस अधिवेशन में महात्मा गांधी ने अली बंधु के विरोध करे उसको निकाल दिया दुर्गा दशमी धाड़ी, वो मैंने शूट किया, उसको पिक्चराइज किया, उसको गाना भी गया। आज की तारीख में जो वंदे मातरम राष्ट्रगान में जो विवाद जो हुआ था, भाई राष्ट्रगान के रूप में जनगणमन हो कि वंदे मातरम, तो उसकी विरोध की वजह से राष्ट्रगान से निकल गया था वंदे मातरम, मैंने शूट किया गया। भाई गाना बपीदा ने किया, मेरे बड़े भाई की तरह बपीदा हूँ, अच्छा गाना ऐसा कुछ नहीं, मैं जन्म से आज़ाद हूँ। आप आज से लेके कहने के लिए कोई विक्रमादित्य कहता है, अभी कोई कुछ और कहता है, कोई रुद्र कहता है, कोई साबा साची कहता है, मेरी टीम मुझे जिस रूप में देती हूँ नाम जानते हैं, मैं हूँ आज़ाद था, आज़ाद हूँ, आज़ाद हूँ जन्म से ही। हाँ थैंक यू, चलो।